अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं फेमस दवाखाने से हकीम अब्दुल रऊफ आज मैं फिर हाजिर हुआ हूं मेरे उन भाइयों और बहनों और दोस्तों के लिए जो शिकायत करते हैं कि हकीम साहब हम क्या करें, बहुत दवाई खा ली है और दवाई खा कर थक गए हैं, हमारी नाक बंद हो गई है, नज़ला जुकाम की शिकायत होती है और थोड़ी सी बारिश हो जाए या सर्दी लग जाए तो फौरन हमें बुखार आ जाता है, नज़ला जुकाम की शिकायत हो जाती है, नाक बहने लगती है और इसकी वजह से साथ में लोग खाने वाले घिन करते हैं, हमसे खाना नहीं खा सकते किसी के साथ या पास बैठकर। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों? इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ 3-4 आइटम लेने हैं दोस्तों। आपको लेना है किशमिश खुश्क सिर्फ 5 ग्राम, काली मिर्च 5 ग्राम, उस्त खुद्दूस 5 ग्राम, मुलैठी 3 ग्राम, सबिस्ता 2 ग्राम। इन सब दवाओं को फुले देना है और पानी में डालकर मिक्सी से अच्छी तरह से घुमा देना है और घुमाने के बाद इसको छान लेना है और छानने के बाद इसको हल्का सा गर्म करना है और हल्का गर्म करने के बाद जो इसके अंदर मिश्री या गुड़ या चीनी कोई भी चीज मिल जाए तो डाल देना है। चीनी से बेहतर गुड़ और मिश्री रहेगा, समझ लेना। तो डालकर जो पी लेना है सुबह शाम खाली पेट। इसी तरह से दोस्तों इसके खाने के बाद आपकी नाक कितनी भी बंद हो, कितनी भी नाक चल रही हो, नज़ला जुकाम बुखार की शिकायत रहती हो, बार बार भीगने के बाद सर्दी लग जाती हो, बिल्कुल सारी की सारी समस्या इसके इस्तेमाल से खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नए नुस्खे नई जानकारी के साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।